भजन संहिता 80 शाम्स 80। हे इस्राएल के चरवाहे, तू जो यूसुफ की अगुवाई भेड़ों की सी करता है, कान लगा। तू जो करूबों पर विराजमान है, अपना तेज दिखा। Unto the end for them that shall he change a testimony for Asaph. Asham, give ear, O thou that rulest Israel, thou that leadest Joseph like a sheep, thou that sittest upon the cherubims, shine forth. एप्रैम, बिन्यामीन और मनश्शे के सामने अपना पराक्रम दिखाकर हमारा उद्धार करने को आ। बिफोर एफ्रेम, बेंजामिन एंड मनस्से, स्टिर अप थाई माइट एंड कम टू सेव अस। हे परमेश्वर, हमको ज्यों का त्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश चमका, तब हमारा उद्धार हो जाएगा। कन्वर्ट अस ओ गॉड एंड शिव अस थाई फेस एंड वी शैल बी सेव्ड। हे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा, तू कब तक अपनी प्रजा की प्रार्थना पर क्रोधित रहेगा? ओ लॉर्ड गॉड ऑफ होस्ट, हाउ लॉन्ग विल्ट दाउ बी एंग्री अगेंस्ट द प्रेयर ऑफ थाई सर्वेंट। तूने आंसुओं को उनका आहार कर दिया और मटके भर भर के उन्हें आंसू पिलाए हैं। हाउ लॉन्ग विल्ट दाउ फीड अस विद द ब्रेड ऑफ टीयर्स एंड गिव अस फॉर आवर ड्रिंक टीयर्स इन मेजर्स। तू हमारे पड़ोसियों के झगड़ने का कारण कर देता है और हमारे शत्रु मनमाने ठट्ठा करते हैं। दाउ हैस्ट मेड अस टू बी अ कंट्राडिक्शन टू आवर नेबर्स एंड आवर एनिमीज हैव स्कॉफ्ड एट अस। हे सेनाओं के परमेश्वर, हमको ज्यों का त्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश हम पर चमका, तब हमारा उद्धार हो जाएगा। ओ गॉड ऑफ होस्ट्स, कन्वर्ट अस एंड शिव थाई फेस एंड वी शैल बी सेव्ड। तुम मिस्र से एक दाखलता ले आया और अन्य जातियों को निकाल कर उसे लगा दिया। दाउ हैस्ट ब्रॉट अ विनयार्ड आउट ऑफ इजिप्ट, दाउ हैस्ट कट द जेंटाइल्स एंड प्लांटेड इट। तूने उसके लिए स्थान तैयार किया है और उसने जड़ पकड़ी और फैल कर देश को भर दिया। दाउ वेस्ट द गाइड ऑफ इट्स जर्नी इन इट्स साइट, दाउ प्लांटेड द रूट्स देयर ऑफ एंड इट फिल्ड द लैंड। उसकी छाया पहाड़ों पर फैल गई और उसकी डालियाँ ईश्वर के देवदारों के समान हुई। द शेडो ऑफ इट कवर्ड द हिल्स एंड द ब्रांचेज देयर ऑफ द सेडार्स ऑफ गॉड। उसकी शाखाएँ समुद्र तक बढ़ गई और उसके अंकुर महानद तक फैल गए। इट स्ट्रेच्ड फोर्थ इट्स ब्रांचेज ऑन टू द सी एंड इट्स बॉ ऑन टू द रिवर। फिर तूने उसके बाड़ों को क्यों गिरा दिया कि सब बटोही उसके फलों को तोड़ते हैं? Why hast thou broken down the hedge thereof, so that all they who pass by the way do pluck it? जंगली सुअर उसको नाश किए डालता है और मैदान के सब पशु उसे चढ़ जाते हैं। The boar out of the wood hath laid it waste, and a singular wild beast hath devoured it. हे सेनाओं के परमेश्वर, फिर आ, स्वर्ग से ध्यान देकर देख और इस दाखलता की सुधि ले। Turn again, O God of hosts, look down from heaven and see and visit this vineyard. ये पौधा तूने अपने दाहिने हाथ से लगाया और जो लता की शाखा तूने अपने लिए दृढ़ की है। And perfect the same which thy right hand hath planted, and upon the Son of Man whom thou hast confirmed for thyself. वह जल गई, वह कट गई, तेरी घुड़की से वे नाश होते हैं। Things set on fire and dug down shall perish at the rebuke of thy countenance. तेरे दाहिने हाथ के संभाले हुए पुरुष पर तेरा हाथ रखा रहे, उस आदमी पर जिसे तूने अपने लिए दृढ़ किया है। Let thy hand be upon the man of thy right hand and upon the Son of Man whom thou hast confirmed for thyself. तब हम लोग तुझसे न मुड़ेंगे, तू हमको जिला और हम तुझसे प्रार्थना कर सकेंगे। एंड वी डिपार्ट नॉट फ्रॉम थी, दाउ शैल क्विकन अस एंड वी विल कॉल अपॉन थाई नेम। हे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा, हमको ज्यों का त्यों कर दे और अपने मुख का प्रकाश हम पर चमका, तब हमारा उद्धार हो जाएगा। ओ लॉर्ड गॉड ऑफ होस्ट, कन्वर्ट अस एंड शिव थाई फेस एंड वी शैल बी सेव्ड। भजन संहिता 81 शाम्स 81।
परमेश्वर जो हमारा बल है उसका गीत आनंद से गाओ। याकूब के परमेश्वर का जय जयकार करो। Unto the end for the wine presses a psalm for Asaph himself. Rejoice to God our helper. Sing aloud to the God of Jacob. भजन उठाओ, डफ और मधुर बजने वाली वीणा और सारंगी को ले आओ। Take a psalm and bring hither the timbrel, the pleasant jolter with the harp. नए चांद के दिन और पूर्णमासी को, हमारे पर्व के दिन नरसिंगा फूंको। Blow up the trumpet on the new moon, on the noted day of your solemnity, क्योंकि यह इस्राएल के लिए विधि और याकूब के परमेश्वर का ठहराया हुआ नियम है। For it is a commandment in Israel and a judgment to the God of Jacob. इसको उसने यूसुफ में चितौनी की रीति पर उस समय चलाया जब वह मिस्र देश के विरुद्ध चला। वहाँ मैंने एक अनजानी भाषा सुनी। He ordained it for testimony in Joseph. When he came out of the land of Egypt, he heard a tongue which he knew not. मैंने उनके कंधों पर से बोझ को उतार दिया, उनका टोकरी ढोना छूट गया। He removed his back from the burdens. His hands had served in baskets. तूने संकट में पड़कर पुकारा, तब मैंने तुझे छुड़ाया। बादल गरजने के गुप्त स्थान से मैंने तेरी सुनी और मरीबा नाम सोते के पास तेरी परीक्षा की। सेला। Thou callest upon me in affliction, and I delivered thee. I heard thee in the secret place of tempest. I probed thee at the waters of contradiction. हे मेरी प्रजा सुन, मैं तुझे चिता देता हूँ। हे इस्राएल, भला हो कि तू मेरी सुने। Hear, O my people, and I will testify to thee, O Israel, if thou wilt hearken to me. तेरे बीच में पराया ईश्वर न हो और न तो किसी पराये देवता को दंडवत करना। There shall be no God in thee, neither shalt thou adore a strange God. तेरे बीच में पराया ईश्वर न हो और न तो किसी पराये देवता को दंडवत करना। There shall be no new God in thee, neither shalt thou adore a strange God. तेरा परमेश्वर यहोवा मैं हूँ जो तुझे मिस्र देश से निकाल लाया है। तू अपना मुँह पसार, मैं उसे भर दूँगा। For I am the Lord thy God who brought thee out of the land of Egypt. Open thy mouth wide and I will fill it. परंतु मेरी प्रजा ने मेरी न सुनी, इसराइल ने मुझको न चाहा। But my people heard not my voice and Israel hearkened not to me. इसलिए मैंने उसको उनके मन के हठ पर छोड़ दिया कि वह अपनी ही युक्तियों के अनुसार चले। So I let them go according to the desires of their heart. They shall walk in their own inventions. यदि मेरी प्रजा मेरी सुने, यदि इसराइल मेरे मार्गों पर चले, if my people had heard me, if Israel had walked in my ways, तो क्षण भर में उनके शत्रुओं को दबाऊं और अपना हाथ उनके द्रोहियों के विरुद्ध चलाऊं। I should soon have humbled their enemies and let my hand on them that troubled them. यहोवा के बैरी तो उसके वश में हो जाते और उनका अंत अनंत तक काल तक बना रहता है। The enemies of the Lord have lied to him, and their time shall be forever. और उनको उत्तम से उत्तम गेहूँ खिलाता और मैं चट्टान में के मधु से उनको तृप्त करूँ। And he fed them with the fat of wheat and filled them with honey out of the rock. भजन संहिता 82 शाम्स 82। परमेश्वर की सभा में परमेश्वर ही खड़ा है, वह ईश्वरों के बीच में न्याय करता है। A psalm for Asaph, God hath stood in the congregation of gods, and being in the midst of them, he judgeth gods. तुम लोग कब तक टेढ़ा न्याय करते और दुष्टों का पक्ष लेते रहोगे? How long will you judge unjustly and accept the persons of the wicked? कंगाल और अनाथों का न्याय चुकाओ, दीन दरिद्र का विचार धर्म से करो। Judge for the needy and fatherless, do justice to the humble and the poor. कंगाल और निर्धन को बचा लो, दुष्टों के हाथ से उन्हें छुड़ाओ। Rescue the poor and deliver the needy out of the hand of the sinner. वे न तो कुछ समझते न कुछ बूझते हैं,
परंतु अंधेरे में चलते फिरते रहते हैं। पृथ्वी की नींव पूरी हिल जाती है। दे हैव नॉट नोन नॉर अंडरस्टूड, दे वॉक ऑन इन डार्कनेस, ऑल द फाउंडेशन ऑफ द अर्थ शैल बी मूव्ड। मैंने कहा था कि तुम ईश्वर हो और सबके सब परम प्रधान के पुत्र हो। आई हैव सेड यू आर गॉड्स एंड ऑल ऑफ यू द सन्स ऑफ द मोस्ट हाई। तो अभी तुम मनुष्यों की नाई मरोगे और कृषि प्रधान के समान गिर जाओगे। बट यू लाइक मैन शैल डाई एंड शैल फॉल लाइक वन ऑफ द प्रिंसेस। हे परमेश्वर, उठ, पृथ्वी का न्याय कर, क्योंकि तू ही सब जातियों को अपने भाग में ले लेगा। अराइज ओ गॉड, जज दाउ द अर्थ, फॉर दाउ शैल्ट इनहेरिट अमंग ऑल द नेशंस। भजन संहिता 83, शाम्स 83। हे परमेश्वर, मौन न रह, हे ईश्वर, चुप न रह और न शांत रह। अ कैंटिकल ऑफ शाम फॉर असफ, ओ गॉड, हु शैल बी लाइक टू थी, होल्ड नॉट थाई पीस नेदर बी दाउल स्टिल, ओ गॉड। क्योंकि देख, तेरे शत्रु धूम मचा रहे हैं और तेरे बैरियों ने सिर उठाया है। फॉर आई लो थाई एनिमीज हैव मेड अ नॉइज, एंड दे दैट हैड थी हैव लिफ्टेड अप द हेड। वे चतुराई से तेरी प्रजा की हानि की सम्मति करते और तेरे रक्षित लोगों के विरुद्ध युक्तियाँ निकालते हैं। दे हैव टेकन अ मैलिशियस काउंसिल अगेंस्ट थाई पीपुल एंड हैव कंसल्टेड अगेंस्ट थाई सेंट्स। उन्होंने कहा, आओ हम उनको ऐसा नाश करें कि राज भी मिट जाए और इसराइल का नाम आगे को स्मरण न रहे। दे हैव सेड, कम एंड लेट अस डिस्ट्रॉय देम so that they be not a nation and let the name of Israel be remembered no more। उन्होंने एक मन होकर युक्ति निकाली है और तेरे ही विरुद्ध वाचा बांधी है। For they have contrived with one consent, they have made a covenant together against thee। ये तो एदम के तंबू वाले और इस्माइली मोआबी और हुग्री, the tabernacles of Edomites and the Ismailites Moab and Agarans, गबाली, अमोनी, अमालेकी और सोर समेत परिश्ती है। गेबेल एंड अमोन एंड अमालेक द फलस्टाइन विद द इनहेबिटेंट्स ऑफ टायरे, इनके संग अशूर भी मिल गए हैं। उनसे तो लूत वंशियों को सहारा मिला है। ये एंड द एशेरियंस ऑल्सो इज ज्वाइन विद देम, दे आर कम टू द हेड ऑफ द सन्स ऑफ लॉट। इनसे ऐसा कर जैसा मिद्यानियों से और किशोन नाले में सीसरा और याबून से किया था, जो इंदौर में नाश हुए। डू टू देम एज दाउ डिडस्ट टू मेडन एंड टू सीसरा एज टू जाविन एट द ब्रुक ऑफ सीसोन। और भूमि के लिए खाद बन गए। हु पेरिस्ड एट इंडोर एंड बिकम एज डंक फॉर द अर्थ। उनके रईसों को ओरेब और जोएब से लिखे और उनके सब प्रधानों को जेबह और सरमुन्ना के समान कर दे। मेक दियर प्रिंसेज लाइक ओरेब एंड जेबी एंड सलमन्ना, ऑल दियर प्रिंसेस। जिन्होंने कहा था कि हम परमेश्वर की चराइयों के अधिकारी आप ही हो जाएंगे। हु हैव सेड लेट अस possess द सेंचुरी ऑफ गॉड फॉर एन इनहेरिटेंस। हे मेरे परमेश्वर, इनको बवंडर की धूली व पवन से उड़ाए हुए भूसे के समान कर दे। ओ माई गॉड, मेक देम लाइक अ विल एज सब्टल बिफोर द विंड। उस आग की नाई जो वन को भस्म करती है और उस लौ की नाई जो पहाड़ों को जला देती है। एज फायर विच बर्न्स द वुड एंड एज ए फ्लेम बर्निंग माउंटेन्स। तो इन्हें अपनी आंधी से भगा दे और अपने बाउंडर से घबरा दे। शो शैल दाउ परस्यू देम विल थाई टेम्पेस्ट एंड शैल ट्रबल देम इन थाई रैथ। इनके मुंह को अति लज्जित कर कि हे यहोवा, ये तेरे नाम को ढूंढे। फिल देयर फेसेज विद शेम एंड दे शैल सीक थाई नेम ओ लॉर्ड। ये सदा के लिए लज्जित और घबराए रहें, इनके मुंह काले हो और इनका नाश हो जाए। लेट देम बी अशेम्ड एंड ट्रबल्ड फॉर एवर एंड लेट देम बी कन्फाउंडेड एंड पेरिश। जिससे यह जाने कि केवल तू, जिनका नाम यहोवा है, सारी पृथ्वी के ऊपर परम प्रधान है। एंड लेट देम नो दैट द लॉर्ड इज थाई नेम, दाउ अलोन आर द मोस्ट हाई ओवर ऑल द अर्थ। भजन संहिता 84, शाम्स 84।
हे सेनाओं की यहोवा, तेरे निवास क्या ही प्रिय है। Unto the end for the wine presses, a sham for the sons of Kor. How lovely I thy tabernacle, O Lord of hosts. मेरे प्राण यहोवा के आंगनों की अभिलाषा करते करते मूर्छित हो चला। मेरा तन मन जो दोनों जीवित ईश्वर को पुकार रहे। My soul longeth and fainteth for the courts of the Lord. My heart and my flesh have rejoiced in the living God. हे सेनाओं की यहोवा, हे मेरे राजा और हे मेरे परमेश्वर, तेरी वेदियों में गौरैया ने अपना बसेरा और छुपा बेनी ने घोंसला बना लिया है, जिसमें वह अपने बच्चे को रखे। For the sparrow hath found herself a house, and the turtle a nest for herself, where she may lay her young ones. Thy altars, O Lord of hosts, my King and my God. क्या ही धन है वे जो तेरे भवन में रहते हैं, वे तेरी स्तुति निरंतर करते रहेंगे। Blessed are they that dwell in thy houses, O Lord, they shall praise thee forever and ever. क्या ही धन है वह मनुष्य जो तुझसे शक्ति पाता है, और वे जिनको सियोन की सड़क की सुधि रहती है। Blessed is the man whose help is from thee. In his heart he hath disposed to ascend by steps. वे रोने की तराई में जाते हुए उसके सोते का स्थान बनाते हैं। फिर बरसात की अगली वृष्टि उसमें आशीष ही आशीष उपजाती है। इन द वेल ऑफ टीयर्स इन द प्लेस विच बी हैथ सेट, वे बल पर बल पाते जाते हैं। उनमें से हर एक जन सियोन में परमेश्वर को अपना मुँह दिखाएगा। फॉर द लव गिवर शैल गिव अ ब्लेसिंग, दे शैल गो फ्रॉम वर्चू टू वर्चू, द गॉड ऑफ गॉड शैल बी सीन इन सियोन। हे सेनाओं के परमेश्वर यहोवा, मेरी प्रार्थना सुन। हे याकूब के परमेश्वर, कान लगा। लॉर्ड गॉड ऑफ होस्ट, हियर माई प्रेयर, गिव ईयर ओ गॉड ऑफ जैकब। हे परमेश्वर, हे हमारी ढाल, दृष्टि कर और अपने अभिषिक्त का मुख देख। बिहोल्ड ओ गॉड आवर प्रोटेक्टर एंड लुक ऑन द फेस ऑफ थाई क्राइस्ट। क्योंकि तेरे आंगनों में का एक दिन और कहीं के 1000 दिन से उत्तम है। दुष्टों के डेरों में वास करने से अपने परमेश्वर के भवन के डेवरी पर खड़ा रहना ही मुझे अधिक भावता है। फॉर बेटर इज वन डे इन थाई कोर्ट्स अबाउ थाउजेंड्स। आई हैव चूजन टू बी एन ऑब्जेक्ट एंड द हाउस ऑफ माई गॉड रेदर देन टू ड्वेल इन द टैबरनेकल्स ऑफ सिनर्स। क्योंकि यहोवा परमेश्वर सूर्य और ढाल है। यहोवा अनुग्रह करेगा और महिमा देगा, और जो लोग खरी चाल चलते हैं उनसे वह कोई अच्छा पदार्थ रख न छोड़ेगा। फॉर गॉड लवेथ मर्सी एंड ट्रूथ, द लॉर्ड विल गिव ग्रेस एंड ग्लोरी। हे सेनाओं के यहोवा, क्या ही धन है वह मनुष्य जो तुझ पर भरोसा रखता है। ही विल नॉट डिप्राइव ऑफ गुड थिंग्स देम दैट वॉक इन इनोसेंस, ओ लॉर्ड ऑफ होस्ट। ब्लेस्ड इज द मैन दैट ट्रस्टेड इज थी। भजन संहिता 85, शाम्स 85। हे यहोवा, तू अपने देश पर प्रसन्न हुआ, याकूब को बंधुआई से लौटा ले आया है। Unto the inn for the sons of Kor, a sham Lord, thou hast blessed thy land, thou hast turned away the captivity of Jacob. तूने अपनी प्रजा के अधर्म को क्षमा किया है और उसके सब पापों को ढांप दिया है। Thou hast forgiven the iniquity of thy people, thou hast covered all their sins. तूने अपने रोष को शांत किया है और अपने भड़के हुए कोप को दूर किया है। Thou hast mitigated all thy anger, thou best turned away from the wrath of thy indignation. हे हमारे उद्धारकर्ता परमेश्वर, हमको फेर और अपना क्रोध हम पर से दूर कर। Convert us, O God, our Savior, and turn off thy anger from us. क्या तू हम पर सदा कोपित रहेगा? क्या तू पीढ़ी से पीढ़ी तक कोप करता रहेगा? Will thou be angry with us forever, or will thou extend thy wrath from generation to generation? क्या तू हमको फिर न जिलाएगा कि तेरी प्रजा तुझ में आनंद करे? Thou will turn, O God, and bring us to life, and thy people shall rejoice in thee. हे यहोवा, अपनी करुणा हमें दिखा और तू हमारा उद्धार कर। Show us, O Lord, thy mercy, and grant us thy salvation. मैं कान लगाए रहूँगा कि ईश्वर यहोवा क्या कहता है। वह तो अपनी प्रजा से जो उसके भक्त हैं शांति की बातें कहेगा, परंतु वे फिर से मूर्खता के काम न करने लगे। I will hear what the Lord God will speak in me, for he will speak peace unto his people
and unto his saints and unto them that are converted to them. निश्चय उसके डरवैयों के उद्धार का समय निकट है, तब हमारे देश में महिमा का निवास होगा. Surely his salvation is near to them that fear him, that glory may dwell in our land. करुणा और सच्चाई आपस में मिल गई हैं, धर्म और मेल ने आपस में चुंबन किया है. Mercy and truth have met each other, justice and peace have kissed. Mercy and truth have met each other, justice and peace have kissed. पृथ्वी में से सच्चाई उगती और स्वर्ग से धर्म झुकता है. Truth is sprung out of the earth and justice hath looked down from heaven. फिर यहोवा उत्तम पदार्थ देगा और हमारी भूमि अपनी उपज देगी. For the Lord will give goodness and our earth shall yield her fruit. धर्म उसके आगे आगे चलेगा और उसके पाँवों के चिन्हों को हमारे लिए मार्ग बनाएगा. Justice shall walk before him and shall set his steps in the way